ललित ने सही कहा था। अरे अरकुल जाट जुलानी की जू चलो बचा लो मैया ने जय असला माड़ी चीज तो दे दो भिंडे फौजी भैया ने थे कौन में गाने सुन सुन के जो बांध रोक के सासा के जो गाना ते बदमाश बने गिनवा जो नाम बदमाशा के हम होगी बहन चल तू कौन फतू पता कर तू कौन जिन्हें सबसे ज्यादा गंद फैलाया तेरा पर के डेरे थे बदले रामायण का सार दिया था रावण तीर तमार यार तू पुरुषोत्तम श्री राम बता के पिस्टल लड़कियों को पसंद है जो उनके मुंह में थप्पड़ मारे और मुंह में लात मारे। तू याद बना दे जिंदगी जो बर्बाद करके बिन असले अड़बाद इसे भी लोग बतेरे थे। वो मरती है मर जाए भाड़ में जाए उस लड़के कोई फर्क नहीं पड़ता। उनकी एक गलती होने पर उसे रंडी छिनाल कैरेक्टरलेस और ना जाने क्या क्या भला बुरा बोल देता है। महाभारत की बात करा कि भीम ने गोला कह रहा था अरे कुर्सी मना बता दे अर्जुन 47 ले रहा था। लड़कियां ऐसे लड़कों के ना पैरों में पड़ी रहती है। छतरी मानस बिना असले भी गैर सोरसी बनते काजिन करनी होती बदमाशी वो फरसे भी कर देता फरसे भी कर देता। भीख मांग रही होती कि मुझसे प्यार कर ले। बात नहीं के साथ पास ने खड़ा नचाया नाच आज जब आई थी अपने पे गौरव किसे बखेरे थे और वो लड़का नहीं करता क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कौन आ रहा है कौन जा रहा है। बदले रामायण का सार दिया था रावण तीर तमार यार तू पुरुषोत्तम श्री राम बता के पिस्टल ले रहे थे। उसे जो चीज चाहिए अगर वो चीज मिल रही है तब तक वो हैप्पी है। तू याद बना दे जिंदगी को बर्बाद करके बिन असले अड़बाद इसे भी लोग बतेरे थे। पर 2 मिनट में इन लड़कियों की गांड पे लात देके इनको भगा देता है। और ऐसे लोग सक्सेस है वो ललित ने सही कहा था।